मैं अपने पूरे दिल से खुदावंद की शुक्रगुजारी करूंगा। मैं तेरे सब अजीब कामों का बयान करूंगा। मैं तुझ में खुशी मनाऊंगा और मसरूर हूंगा। आए हक ताला, मैं तेरी सिताइश करूंगा। जब मेरे दुश्मन पीछे हटते हैं तो तेरी हजूरी के सबब से लर्ज़श खाते और हलाक हो जाते हैं, क्योंकि तूने मेरे हक की और मेरे मुआमला की ताईद की है। तूने तख्त पर बैठकर सदाकत से इंसाफ किया है। तूने कौमों को झिड़का, तूने शरीरों को हलाक किया है। तूने उनका नाम अब्दुलाबाद के लिए मिटा डाला है। दुश्मन तमाम हुए, वो हमेशा के लिए बर्बाद हो गए, और जिन शहरों को तूने ढा दिया उनकी यादगार तक मिट गई। लेकिन खुदावंद अब तक तख्त नशीन है। उसने इंसाफ के लिए अपना तख्त तैयार किया है, और वही सदाकत से जहान की अदालत करेगा। वो रास्ती से कौमों का इंसाफ करेगा। खुदावंद मजलूमों के लिए ऊंचा बुर्ज होगा, मुसीबत के अय्याम में ऊंचा बुर्ज। और वो जो तेरा नाम जानते हैं तुझ पर तवक्कल करेंगे, क्योंकि आए खुदावंद, तूने अपने तालबों को तर्क नहीं किया है। खुदावंद की सिताइश करो जो सहून में रहता है। लोगों के दरमियान उसके कामों को बयान करो, क्योंकि खून की पुरसश करने वाला उनको याद रखता है। वो गरीबों की फरियाद को नहीं भूलता। आए खुदावंद, मुझ पर रहम कर। तू जो मौत के फाटकों से मुझे उठाता है, मेरे उस दुख को देख जो मेरे नफरत करने वालों की तरफ से है, ताकि मैं तेरी कामल सताइश का इजहार करूं। सहून की बेटी के फाटकों पर मैं तेरी नजात से शादमान हूँगा। कौमें खुद उस घड़े में गिरी हैं जो उन्होंने खोदा था। जो जाल उन्होंने लगाया था उसमें उन्हीं का पांव फंसा है। खुदावंद की शोहरत फैल गई, उसने इंसाफ किया है। शरीर अपने ही हाथों के कामों में फंस गया है। शरीर पताल में जाएंगे, यानी वो सब कौमें जो खुदावंद को भूल जाती हैं, क्योंकि मस्कीन सदा भूले बिसरे ना रहेंगे, ना गरीबों की उम्मीद हमेशा के लिए टूटेगी। उठाए खुदावंद, इंसान गालिब ना होने पाए। कौमों की अदालत तेरे हजूर हो। आए खुदावंद, उनको खौफ दिला। कौमें अपने आप को बशर ही जाने। आमीन।